बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आज हम पोइट्री के हवाले से बात करने लगे हैं। हमारे पास पोइम है रिफ्लेक्शंस, तौफीक रफ़त ने लिखा है इसको। इसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। आज हम पहले हिस्से की बात कर रहे हैं, पार्ट वन की। पाकिस्तानी इंग्लिश पोइट हैं, एज़ द फादर ऑफ इंग्लिश और पाकिस्तानी ईडीएम, पाकिस्तानी इंग्लिश ईडीएम के हवाले से एज़ अ फादर ऑफ इंग्लिश जो है वो जाने जाते हैं तौफीक रफ़त। तौफीक रफ़त वॉज अ पाकिस्तानी ऑथर एंड पोइट। हिज़ वर्क इन्फ्लुएंस्ड अदर पाकिस्तानी पोइट्स एंड ही इज़ क्रेडिट विद द इंट्रोडक्शन ऑफ द कॉन्सेप्ट्स ऑफ पाकिस्तानी ईडीएम इन इंग्लिश लिटरेचर। रफ़त कंडक्टेड पोइट्री वर्कशॉप्स विच इन्फ्लुएंस्ड मैनी यंगर पोइट्स। पैदा हुए थे 25 अक्टूबर 1927 सियालकोट के मकाम पर और डेथ इनकी हुई थी 2 अगस्त 1998 के लाहौर में। ही यूजेस अ वेरी सिंपल एंड कन्वर्सेशनल लैंग्वेज टू टॉक अबाउट द ऑर्डिनरी आइडियाज एंड एक्सपीरियंसिस अराउंड अस। रफ़त चैलेंजेस द ट्रेडिशनल कन्वेंशंस ऑफ पोइट्री राइटिंग। ही राइट्स इन अ फ्री वर्स फॉर्म, कीपिंग हिज पोइम कंसाइज एंड रिलेटेबल। द पोइम वॉज रिटन एट अ क्रूशल टाइम इन हिज लाइफ। ही सफर्ड फ्रॉम पैरालाइजिंग स्ट्रोक दैट मेड हिम बेड रिडन फॉर 3 years. Reflections is the outcome of those 3 years. Reflections is the rebirth of Rafat. The poem is in Dionysian fashion. There are 11 stanzas in the poem and every stanza has 22 lines except the last stanza. The last stanza has 24 lines. No poet, no artist has a complete meaning alone. His significance, his appreciation is the appreciation of his relation to the dead poets and artists. You cannot value him alone. You must set him from contrast and comparison among the dead. Eliot is ultimately focusing on the point that poetry is a living whole of all the poetry that has ever been written. The basic themes of reflections are 3. Summed up, the concepts of birth, death and rebirth linked to the natural order as well as the lives of individuals within the larger cosmic panorama. The relationship between life and art as expressed by the human desire to preserve and explain nature, the meaning of existence and other related mysteries in order to find directions for self-improvement and perfection. The mystic apprehension of the artistic poet experience as lived and felt within the bounds of various human traditions and rituals of all descriptions. These themes may be dealt with on 2 levels at least. First, the meditation of the poet himself in the cosmic plan based on different intellectual and philosophical traditions from both East and West. Second, a technique of mirroring images and symbols from nature and the poet's own Punjabi heritage and surrounding to reflect deeper truths by analogy. Referring to his long illness and vegetable existence on bed and later recovery of health and creativity, he writes, "Reflections, an epigraph." Epigraph kya cheez hoti hai? A short quotation hoti or saying hoti at the beginning of a book or chapter intend to suggest its theme. इसका जो epigraph जो हमें मिलता है वो बुद्धिस्ट reference है. Then the blessed one said to the monks, "Behold now,
mendicants, I say to you, everything is subject to decay. Press forward untiringly to perfection. This was his last word. Gautam at Kusinara. Therefore, reflections can be considered Rafat's rebirth or second pilgrimage. यहाँ से जो है उसका फर्स्ट आंसर शुरू हो जाता है, तो हम बात करना शुरू कर रहे हैं कि वो क्या कहना चाहता है इसमें. The long dry spell is over. After his illness, when he recovers, तो he says that the long dry spell is over. यानी वो जो उसका एक पीरियड था जिसमें वो बिल्कुल कोई काम नहीं कर सकता था, 3 साल का एक बहुत बड़ा, यानी एक वर्किंग बंदा जो हो वो एक 3 साल तक मुकम्मल तौर पर बेड पे हो और वो कुछ भी नहीं कर रहा हो, तो उसके लिए तो बहुत एक लंबा पीरियड है. तो लॉन्ग ड्राई स्पेल इज ओवर, वेटिंग इज एंडेड, ख़त्म हो गया वेट. द पैडी फील्ड्स, खेत जो हैं और वो धान के खेत, रिसीव लास्ट मानसून शावर्स, और आखिरी वो क्या कर चुके हैं, मानसून के शावर्स, यानी मतलब बारिश हो चुकी है मानसून के हवाले से. यहाँ वो पंजाब के जो बेसिक कल्चर्स हैं, यानी जैसे ज़मीन को पानी मिलता है और उसके बाद वो क्या हो जाती है, हरी भरी हो जाती है, यानी उसके अंदर जो खेत होते हैं या जो उसके खलियान होते हैं वो हरे भरे हो जाते हैं, तो इसी तरह से इंसान की जो लाइफ है अगर वो क्या डल हो जाती है, मतलब जब बीमार होता है इंसान तो डल हो जाती है, तो रिकवरी के साथ क्या होना शुरू हो जाता है, वो सही होना शुरू हो जाता है और वो काम करना शुरू हो जाता है और हरा भरा हो जाता है. तो क्या यहाँ पर वही क्या सिंबल्स यूज़ कर रहा है किस चीज़ के साथ जी, जिस तरह से ज़मीन हरी भरी होती है इसी तरह से इंसान भी क्या हो जाता है, हरा भरा सा हो जाता है. रिसीव लास्ट मानसून शावर्स विद अ फेयर्स ग्लैडनेस, शानदार किस्म की खुशी के साथ. इट ओनली नीडेड दिस टू टर्न द वेदर, और इसकी ज़रूरत थी दिस, इस चीज़ की टू टर्न, तब्दील करने के लिए द वेदर, मौसम को, यानी इंसान के अंदर की जो कंडीशन थी उसको भी तब्दील करने के लिए मौसम को चेंज होने की ज़रूरत थी. और इसी तरह से जो ज़मीन है वो क्या चीज़ है, खलियान, वो क्या चीज़ थी, वहरान पड़ी हुई थी, बंजर पड़ी हुई थी, अब बारिश आई है तो उसकी वजह से क्या हो गई है जी, वो अब हरी भरी हो जाएगी. ऑलरेडी देर इज़ अ न्यू ब्रिस्कनेस इन द एयर, हवा के अंदर अब तेज़ी आ चुकी है. देर इज़ अ न्यू ब्रिस्कनेस इन द एयर, यानी मतलब इंसान की सेहत रोज बरोज क्या होती जा रही है, मतलब उसकी सेहत सही होती चली जा रही है, तो उसके अंदर तेजी आती चली जा रही है. टू विच एवरी लिविंग थिंग्स रिस्पॉन्स, जिसके जरिए से हर चीज जो है रिस्पॉन्स देना शुरू कर देती है. एंड द पॉइंट टू, और उसने, पॉइंट ने भी इस चीज पर क्या किया है, शुक्र अदा किया है कि किस तरह से उसकी सेहत बहाल हुई है, तो उसने भी रिस्पॉन्ड किया है. वेक्स अप फ्रॉम हिज ड्रीम्स, अपने ड्रीम से जाग चुके हैं. एंड डॉडलिंग्स, और बेमकसद तस्वीरें जो अब्सेंट माइंडेडली पड़े हुए वो बना रहा था, वो भी क्या कर चुका है, उससे वो जाग चुका है. द टाइम फॉर एक्शन इज हेयर, अब क्या करना है, अब टाइम है क्या करने के लिए, एक्शन, काम करने के लिए, सिर्फ बातें नहीं करनी, अब सिर्फ क्या करना है, काम करना है. एंड एक्शन फॉर सम मीन्स वर्ड्स, और कुछ खास काम करना है, कोई मतलब का काम करना है जो दुनिया के लिए क्या हो, फायदा मंद हो. आर्टिकुलेट, बोलने की सलाहियत अगेन दोबारा आ चुकी है. आई फाइंड, मैं तलाश करता हूँ, यानी मुझे मिली है. एबिलिटी टू स्पीक फ्लुएंटली, मतलब उसके अंदर वो जो पैरालिस्टिक अटैक था उस पर, स्ट्रोक था उस पर, जिसकी वजह से अब वो बोलने के काबिल नहीं रहा था उन 3 ईयर्स में 3 ईयर्स में, अब वो क्या हुआ है, बोलने के काबिल हुआ है. तो वो कहते हैं आर्टिकुलेट अगेन, दोबारा क्या हुई है, बोलने की सलाहियत, ज़मीन को इस तरह से बोलने की सलाहियत मिली है कि वो क्या हुई है, कि वो अपने जो उसके अंदर बीज डाला गया था वो अब निकाल रही है, और मेरे अंदर जो बोलने की सलाहियत पैदा हुई है, तो मेरे जहन में जो चीज़ें हैं, जो आइडियाज़ हैं, जो क्या तस्वीरें हैं, वो मैं क्या कर रहा हूँ, आपके सामने उनको रख रहा हूँ. वाइट फ्रेजिस टम्बलिंग इन द एयर, अब वो क्या हो रहे हैं, गड़बड़ा रहे हैं. वाइट फ्रेजिस जो हैं क्या कर रहे हैं, टम्बलिंग कर रहे हैं इन द एयर, हवा में स्टम्बल करते हुए, लड़खड़ाते हुए, स्टम्बल करते हुए निकल रहे हैं. टू माई आउटस्ट्रेच हैंड्स दे कम, मेरे हाथों के अंदर आ रहे हैं. इन अ टाइटनिंग गायर, ये एक घेरा था, तो एक दायरा बना हुआ था,
उस दायरे में से विलिंगली खुशी के साथ क्या होते चले जा रहे हैं, निकलते चले आ रहे हैं, टू बी कॉब्ड इन अ पोएम स्पेस, कॉब जुड़ते चले जा रहे हैं, फील्ड होते चले जा रहे हैं इन अ पोएम स्पेस, पोएम के अंदर। यानी ये जो पोएम लिखी गई है, ये देख लें आपके सामने कैसे लफ्ज एक दूसरे के अंदर क्या करते चले जा रहे हैं, एक दूसरे के घेरे में आते चले जा रहे हैं और खूबसूरत अंदाज उसका बनता चला जा रहा है। फॉर द फर्स्ट टाइम आई फील, पहली दफा मैं अपनी जिंदगी में महसूस कर रहा हूँ, एज द टेंशन ऑफ अ मूड ग्रिप, जैसे किसी टेंशन ने क्या कर लिया हो, अ मूड ग्रिप उसको जकड़ लिया हो, अ राइटनेस एंड एडिक्वेसी, एक सही किस्म की और मुनासिब किस्म की है, विच टीज्ड मी इट्स नियरेस्ट बिफोर, जिसने मुझे क्या किया हुआ था, परेशान किया हुआ था, इट्स नियरेस्ट अपने करीब बिफोर पहले, सो इन अ सैफ्रॉन एप्रीहेंशन, सैफ्रॉन ज़ाफ़रान, ठीक है, एप्रीहेंशन समझने में, आई स्टार्ट ऑन माई सेकेंड पिलग्रीमेज, मैं अपना दूसरा सफर शुरू कर रहा हूँ। मतलब पहली जिंदगी, फिर दरमियान में 3 साल की जो एक क्या चीज़ थी, बीमारी का दौरानिया, तो उसके बाद अब मैं क्या कर रहा हूँ, दूसरी जिंदगी शुरू कर रहा हूँ। ठीक है, जैसे क्या है जी, पहले क्या है जिंदगी, फिर उसके बाद दरमियान में मौत, फिर उसके बाद जिंदगी, तो ये जिंदगी से फिर मौत, फिर जिंदगी। यानी मतलब क्या हुआ कि पहले का दौरानिया था उसका जिंदगी का, जिसमें उसने काम किया, फिर 3 साल का उसका जो दौरानिया है वो क्या हो गया है, जिसमें उसने कोई काम नहीं कर सका, तो अब वो अपना, जब 3 साल के बाद दोबारा उसको रिफ्रेशमेंट या रिकवरी हुई है, अब उसके बाद उसका सेकंड पिलग्रिमेज यानी दूसरा सफर जो है वो शुरू हो रहा है। यहाँ इसका पहला स्टांजा जो है वो एंड अप होता है, मस्ट अ मैन वेस्ट हाफ अ लाइफ टाइम, जिंदगी का आधा हिस्सा जो था वो खत्म हो चुका, लाइफ टाइम को क्या कर चुका, जाय कर चुका, एंड अ मिलियन वर्ड्स और लाखों अल्फाज जो थे वो भी खत्म हो चुके, बिफोर ही कैन से थिंग्स, चीजें कहने से पहले, द वे ही वॉन्ट्स टू से देम, किस तरह वो उनको कहना चाहता था या जिस अंदाज से वो उनको कहना चाहता था वो उस अंदाज से उनको नहीं कह पाया। एंड इज दिस हार्मनी, और ये क्या चीज है जी, हार्मनी है कोई, व्हेन इट कम्स, जब ये आते हैं हार्मनी, एक हम आहंगी के साथ, एक कनकॉर्डनेस के साथ, यूनिटी के साथ, ये चीजें क्या हो रही हैं, बाहर की तरफ आ रही हैं, व्हेन इट कम्स, ये आती हैं फ्लूक, खुशकिस्मती के साथ, लुक क्विकली, जल्दी से देखिए, देयर, यहां पर, एंड यू विल सी द राउंडेड पैटर्न, और आपको क्या चीजें नजर आ जाएंगी, राउंडेड पैटर्न, बिल्कुल नमूने, जो क्या चीजें राउंड किए हुए हैं, जो बिल्कुल जहन के अंदर हैं, हिंटेड बाय द विंकिंग ईल, एक मछली का नाम है, बाम मछली, ठीक है जी, उसकी जैसे आंखें क्या करती हैं, बंद होती हैं और खुलती हैं, उसी तरह से क्या हो रही है, सारी चीजें आहिस्ता आहिस्ता निकलती हुई बाहर आ रही हैं, देयर कैन बी नो विजन नाउ, अब किसी किस्म की कोई विजन नहीं है, विजन किसी किस्म का नहीं है, देयर कैन बी नो विजन नाउ, अब किसी किस्म की कोई अभाम नहीं रहे हैं, अब सारी चीजें क्या होती चली जा रही हैं, क्लियर होती चली जा रही हैं, द डेफिनेशंस दैट मेड अस अनईजी, वो तारीफें जिन्होंने क्या कर लिया था, हमें अनईजी कर दिया था, बेचैन कर दिया था, रेस्टलेसनेस कर लिया था, एंड वर पुट असाइड, अब क्या हो चुकी थी, उनको हमने एक तरफ कर लिया था, मस्ट बी फेस्ड विद वर्ड्स, अब इनको क्या करना चाहिए, वर्ड्स के साथ फेस करना चाहिए, यानी उन अल्फाज के साथ, फॉर वर्ड्स आर एलिमेंट, क्योंकि अल्फाज ही तो होते हैं जो असल चीजें होते हैं इंसानों के लिए, अल्फाज है ना, जब वो अपनी बात को दूसरों तक पहुंचा सकता है, ठीक है जी, तो उन अल्फाज को क्या होना चाहिए, a responsible air without mercy or luck or only for those who hone technique, sharpen किस्म की, तेज किस्म की जो है उनकी टेक्निक होती है कि किस तरह से वो तेजी के साथ बाहर निकलते हैं, till the craft flows into the substance, जिस तरह से क्या हुआ है, किसी किस्म का कोई फन जो होता है वो flows बहता हुआ इनटू द सब्सटेंस, किस में आता है, सब्सटेंस में आता है, जैसे पोइट का वर्क जो है या उसकी जो ख्यालात हैं वो तेजी के साथ बहाव करते हुए, ये देखिए कितनी तेजी के साथ वो एक बहाव के साथ इन चीजों को लिख रहा है, लाइक वाटर इनटू द सैंड, जैसा कि पानी जो है रेत के अंदर जज्ब होता है, बिल्कुल इसी तरह से क्या हो रहा है जी, उसके जो ख्यालात हैं वो भी लफ्जों के अंदर क्या होते चले जा रहे हैं, जज्ब होते चले जा रहे हैं, टीच टिल ईच वर्ड इज इररिप्लेसेबल, क्या किया जा सकता है, हर लफ्ज को इज इररिप्लेसेबल एक दूसरे की जगह पर तब्दील किया जा सकता है, बट स्लिप्स इनटू द लैंडस्केप ऑफ अ पोएम,
स्लिप्स कर जाते हैं, फिसल जाते हैं इनटू द लैंडस्केप। लैंडस्केप एक मंजर में, पैनोरामा में, किस चीज के पैनोरामा में, ऑफ अ पोइम, एक पोइम के, एज कैजुअली एज द स्टार्टर्ड स्नाइप। इस तरह से एक चाह परिंदे का नाम है, एक किस्म का परिंदा है, उसके हवाले से वो कह रहे हैं कि अ वेडिंग बर्ड ऑफ मार्शेस एंड वेट मेडोज, यानी सब्जाजार का कोई परिंदा है, उसके हवाले से जिस तरह से वो उन जगहों पे क्या हो जाता है, शुरू कर लेता है, हैरान रह जाता है, बिल्कुल उसी तरह से मेरे भी ख्यालात जो हैं वो इसी अंदाज से आगे की तरफ आते चले जा रहे हैं। प्लमेट्स टू अ कूल एनिमिटी, गुमनामी से क्या निकल के आया हूँ अब, वहां से गुमनामी से निकल कर अब असल चीजों में, असल ख्यालात में आ गया हूँ। यहां से थर्ड स्टांजा हमारे पास शुरू हो रहा है जी, वर्ड्स अर्लियर देन द इमोशन। वर्ड्स अर्लियर, पहले क्या चीज है, हमारे वर्ड्स होते हैं फिर इमोशंस होते हैं। दे वर मीन टू कन्वे, और वो कोई चीज, यानी वर्ड्स हों चाहे इमोशंस हों, वो दोनों के दोनों क्या करते हैं, कन्वे करते हैं, कोई चीज पहुंचाते हैं फॉर वर्ड्स, क्योंकि वर्ड्स जो होते हैं आर प्लेजेंट ब्लर्ड होते हैं, आर रियल होते हैं। इमोशन, स्टेट ऑफ माइंड, इमोशंस तो होती हैं असल में, वो तो स्टेट ऑफ माइंड होती है, हालत होती है किस चीज की, दिमाग की, ठीक है जी। द टोन ऑफ ग्रीन, किस चीज की, द टोन जो होती है, जो लहजा होता है ऑफ ग्रीन, सब्जे का, या मतलब किसी चीज की अच्छाई का। एन आर्टिस्ट, किसी तरह से जो आर्टिस्ट होता है वो सीज इन द टर्निंग लाइट, कि वो देख लेता है किस चीज को, टर्निंग लाइट्स को देख लेता है। व्हाट इज सो ट्रू एज एन आर्टिस्ट विजन, इससे बढ़ के और क्या रियलिटी हो सकती है, और क्या ट्रूनेस हो सकती है, क्या सच्चाई हो सकती है, कि आर्टिस्ट की विजन जो होता है उससे बढ़ के कोई भी चीज क्या नहीं हो सकती, यानी सोच होती है उससे बढ़ के कोई भी चीज नहीं हो सकती है। आर सो अनट्रू एज एन आर्टिस्ट विजन, या फिर, यानी सवाल दोनों तरह से है कि ट्रू हो सकता है या अनट्रू हो सकता है आर्टिस्ट विजन जो होता है, लेकिन आर्टिस्ट विजन जो होता है वो हमेशा ट्रू होता है। एंड येट ही हैज नो चॉइस, और इसके बावजूद भी उसके पास कोई चॉइस नहीं है, फॉर दीज रिपीटेटिव इल्यूजन्स, जो यहाँ की फ्रेम है या ये जो तस्वीरें हैं उनके अलावा रिपीटेटिव बार बार आने वाले, कीप देयर समर ऑलवेज, वो हर वक्त क्या रखते हैं, अपने समर को, मौसम गर्मा को ऑलवेज अपने पास रखते हैं। ही लिव्स और डाइज बाय देम, वो उन्हीं के जरिए से क्या होता है, मर जाता है। यानी आर्टिस्ट जो होता है या तो वो उन विजन से क्या हो जाता है, हमेशा अपने पास रखता है, या तो फिर वो उनसे क्या हो जाता है, मर जाता है, या फिर उनको जिंदगी मिलती है, यानी आर्टिस्ट को उन विजन से, यानी ही लिव्स, या तो वो जिंदगी गुजारता है या तो वो जिंदा रहता है उन विजन्स के जरिए से। और आर्ट, यानी देखें फन पारे जो होते हैं, ठीक है, वो हमेशा क्या होते हैं जी, अपने आर्टिस्ट को, यानी कोई चीज भी, जैसे ये पोइम है, उसने आज भी तौफीक रफत को क्या रखा हुआ है, जिंदा रखा हुआ है। यानी इस वक्त 22 साल बैठे हुए, 22 साल बाद बैठे हुए, या 24 साल बाद बैठे हुए भी हम उसकी पोइम को डिस्कस कर रहे हैं, तो इट मींस उसका जो फन पारा है या उसकी जो फन है, उसको क्या किया हुआ है जी, उसकी सोच को आज भी क्या किया हुआ है, जिंदा रखा हुआ है। अगर कोई काम की चीज ना होती तो क्या हो जाता है, डाइज बाय देम, उनसे क्या हो जाती, खत्म हो जाती। व्हेन अ प्राइमेटिव, जब कोई क्या होती है, इब्तदाई चीज जो होती है, हु ग्रंट्स, जो घबराहट में, एंड जेस्चर्स, और इशारों में, इज पर्सुएटेड टू वेयर, क्या होती है, आमादा होती है टू वेयर, पहनने के लिए क्लॉथ्स, कपड़े, टू हाइड हिज नेकेडनेस, किस चीज को छुपाने के लिए, अपनी नेकेडनेस को छुपाने के लिए, अपने नंगेपन को, अपने उरियापन को छुपाने के लिए। ही लूजेज आइडेंटिटी एट वंस, अचानक से वो अपना क्या कर लेता है, अपनी आइडेंटिटी को खो देता है। अ कैरिकेचर जो होता है, पिक्चर, हु विल इंज्योर, जो क्या करता है, सामने लेके आता है, एज वी कंसीव्ड हिम टू बी, जैसे हम उसको अपने जहन में अप्रीहेंड कर लेते हैं, समझ जाते हैं। एज वी ग्रो ओल्डर, जैसे हम बूढ़े होते हैं, बड़े होते हैं, वी ट्राई टू पेयर वर्ड्स, हम लफ्जों को तराशना शुरू कर देते हैं, टू द बोन, उनकी निस्बतों से, यानी उनकी, यानी एक और शायर जो है, एक उर्दू का शायर, वो कहता है कि कौन समझा है बात का मतलब, सब समझते हैं बात मतलब की, यानी मतलब हर कोई अपने अल्फाज, अपनी मर्जी के अल्फाज जो है लफ्जों में से निकाल लेता है और उसको उस अंदाज से परसेप्ट कर लेता है, ठीक है जी। वी ट्राई टू पेयर वर्ड्स टू द बोन, फॉर ऑटम हैज स्ट्रक ब्लाइंडली एट द इक्वल लीफीनेस,
पत्तों का जो खूबसूरती का पान होता है ऑब्स्कल एंड विजन, तो जिस तरह से क्या होता है इक्वल लीफिनेस होती है फॉर ऑटम, जैसे क्या होता है ऑटम के अंदर क्या करती है स्ट्रक करती है ब्लाइंडली अंधाधुंध अंदाज से किन चीज़ों पर, पत्तों पर, कि वो उनका पत्तों का जो खूबसूरती का पान होता है उसको ख़त्म कर देते हैं। इसी तरह से क्या होता है जी, अगर क्या चीज़ हम उन लफ्ज़ों को सही तरह से परसीव नहीं कर पाते तो हम भी उनकी जो खूबसूरती होती है उसको क्या कर देते हैं जी, ख़त्म कर देते हैं। नंबर फोर पे हमारे पास जो स्टांजा शुरू हो जाता है वो कहता है, आई सिट इन माई गार्डन, मैं अपने बगीचे में बैठा हूँ, लिसन टू, और सुन रहा हूँ, किस चीज़ को सुन रहा हूँ, इट्स ओवर टोन्स, इसकी आवाज़ों को सुन रहा हूँ, हेयर द रेड आर्स्ड बुलबुल्स। अब देखें अपने कल्चर की नुमाइंदगी करते हुए यहाँ बुलबुल का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर रहा है कि रेड आर्स बुलबुल जो होता है वो कम टू इंजेक्ट अ डम्प ट्री विद लाइफ। देखें उस दरख्त के अंदर आकर बैठ कर क्या कर देता है, बोलता है तो जिंदगी, यानी अब ये क्या है ऑटम के बाद क्या कर रहा है, यहाँ पर बहार की बात कर रहा है, स्प्रिंग की बात कर रहा है कि अगर क्या चीज़ होगी, दरख्त के पत्ते होंगे तो उसके अंदर क्या चीज़ आएगी, बुलबुल आएगा, परिंदे आएंगे, वो आकर बैठेंगे और अपनी आवाज़ जो है उसके ज़रिए से क्या करेंगे, इंजेक्ट करेंगे अ डम ट्री विद लाइफ, यानी एक बहरे किस्म का या जो क्या नाम होता है नहीं बोल सकता गूंगी किस्म की जो लाइफ होती है उसको लाइफ मिलती है। ठीक है ना जी, क्या चीज़, ये जो बहार होता है या बहार का मौसम होता है वो क्या करता है आकर जिंदगी दे देता है किन चीज़ों को, फूलों को, फ्लावर्स को। फॉर इन द बिगनिंग वाइल द लव ऑफ लर्निंग इज अ न्यू लव वी नीड टू इम्प्रोवाइज एडॉर्न, क्या करना होता है फॉर इन द बिगनिंग आगाज में, वाइल द लव, जबकि प्यार जो होता है ऑफ लर्निंग सीखने के हवाले से, इज अ न्यू लव, एक नई चीज़ होती है, नया प्यार होता है, ये नई चीज़ होती है, वी नीड टू इम्प्रोवाइज, हमें क्या करना होता है उसको मैनेज करना होता है, एडॉर्न करना होता है, खूबसूरत बनाना होता है, यूज एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट्स टू प्रोवाइड, उसकी खूबसूरती के अंदर और इजाफा करने के लिए हमें क्या करना होता है, एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट्स इस्तेमाल करने होते हैं टू प्रोवाइड रीजंस फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ द थिंग्स, चीज़ों की जो खूबसूरती होती है और उनकी एग्जिस्टेंस होती है, उनकी बका होती है, उन बका को रीजंस देने के लिए, वजह देने के लिए हमें उसको एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट्स देने होते हैं। जैसे एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट है अब बगीचे के अंदर ये बाग के अंदर परिंदे के आना, ये एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट है, यानी उसके अंदर जिंदगी डालने के लिए, उस दरख्त के अंदर, अब जिस तरह फूल के अंदर खुशबू है, एक्सटर्नल क्या चीज है जी, एक ऑब्जेक्ट है जो क्या चीज कर रहा है, उसके अंदर लाइफ डाल रहा है, उसको खूबसूरत बना रहा है। रीजंस फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ थिंग्स, द फ्लैशिंग्स ऑफ अ किंगफिशर, जिस तरह से किंगफिशर जो है वो क्या करता है अपने विंग्स हिलाता हुआ अगेंस्ट अ ब्रूडिंग ट्री, किस पर आता है, एक ब्रूडिंग ट्री पर आता है जो फलता हुआ ब्रूड करता हुआ क्या है जी, ट्री है, ट्रिगर्स और मुहर्रिक कर देता है न्यू काइंड ऑफ थॉट, नई किस्म की एक सोच, एक नई किस्म की एक सोच जो है वो क्या करता है उसके अंदर डाल लेते हैं, ट्रिगर्स मुहर्रिक कर देना, मुतहर्रिक कर देता है, जिस तरह ट्रिगर अब दबाते हैं किसी गन का तो उसकी वजह से वो मुतहर्रिक होती है या हरकत में आती है, तो इसी तरह से इंसान की ज़िंदगी में भी क्या चीज़ आती है, जो ख्यालात होते हैं वो उसको ट्रिगर के तौर पर इस्तेमाल करता है और फिर वो उसको क्या करता है आगे की तरफ लेके जाता है। इम्पॉसिबल देन टू सी, मुमकिन ही नहीं होता देन टू सी उनको देखते हुए, हाउ द लैब्रनम, छोटा सा आरायशी किस्म का दरख्त फॉलोज क्या करता है, इट्स ओन सीजन, अपने ही किस्म की क्या चीज़ है जी, उसके सीजन्स हैं, एंड स्विंग्स इट्स लैम्प्स, और अपने लैम्प्स को क्या करता है स्विंग्स करता रहता है आउटसाइड, और किस चीज़ के हमारे रिकॉइनिंग, हमारे हिसाब के हवाले से, हमारी चीज़ों के हवाले से, इट हैज़ बीन, इसको क्या किया जा सकता है, कॉन्स्क्रिप्ट किया जा सकता है टू लव, प्यार के हवाले से इसको प्यार में ढाला जा सकता है, फ्रॉम इट्स क्राउन आर बेरन सेल्फ, किस चीज से, अपने क्राउन से, और बेरन यानी क्या चीज है, अगर ख्यालात अच्छे हैं तो उसको हम क्राउन कर देते हैं, अगर बेरन बंजर है तो फिर क्या हो जाए, सेल्फ बोर्ड अंडर हेल, तो फिर वो क्या हो जाता है, हेल के नीचे से, आर ब्लैंड इन द सन, सूरज के अंदर क्या हो जाता है, नरम पड़ जाता है, बट द सेम ट्री स्टिल विल बी एक्सट्रॉटिक, क्या किया जाएगा, एक्सट्रैक्टेड
निकाला जाएगा. वॉट एवर वी नीड हिस्ट्री और लॉजिक, जो कुछ भी हम इसे क्या करेंगे, वी नीड हिस्ट्री, हमें इस चीज़ से हिस्ट्री की या फिर लॉजिक की क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी, हम उससे उस चीज़ को क्या किया करेंगे, निकाला करेंगे. तो इसी तरह से ये पोइम जो हमारे पास थी वो एंड अप हुई, यानी जो पहला हिस्सा था इसको हमने आज एंड अप किया. इसके 4 स्टांजास थे उसको हमने एंड किया. इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम इंशाल्लाह इसका जो सेकेंड पार्ट है उसको करेंगे, गो थ्रू करेंगे.